वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैरियत से होंगे। ये माशाल्लाह सुबह-सुबह का टाइम है, बकरियाँ मैंने निकाली तो ये थोड़ा बहुत जो सब्ज़ा था वो डाल दिया, अभी और भी डालना है। ये देख लें, ये माशाल्लाह देख लें दूध पी के बिल्कुल एक्टिव है। ठीक है, इनको अभी दूध नहीं पिलाया, सबसे पहले इनको दूध पिला देते हैं। चले, ये देखें किस तरह तंग कर रहे हैं। और ये माशाल्लाह चेक करें मेरी बकरी का दूध, ये देखें माशाल्लाह 4 महीने हो गए लेकिन फिर भी माशाल्लाह दूध अच्छा खासा दूध है। ये देख लें, ये देखें, इसको मैंने हल्दी दी थी क्योंकि यहाँ पे इसके ज़ख़म थे, तो हल्दी देने के बाद ये माशाल्लाह एक्टिव हो गए, काफ़ी बेहतर हो गया ये। अभी थोड़ी देर तक इसको ऐसे निकाल के रखूँगा क्योंकि ताकि इसको थोड़ी हवा वगैरह भी लग जाए। ज़्यादातर ये सुबह सिर्फ इसको खोलता हूँ, शाम को तो पूरा दिन ये खुला रहेगा, फिर ठीक होगा। तो बकरी को कान से ऐसे पकड़ने, थोड़ा पी लें, सारा खाली कर लें। ये लो जी, ये अब इसको छोड़ दिए और माशाल्लाह देख लें इनका पेट भी भर गया। सुबह इन्होंने थोड़ा चारा खाया था, अब इन्होंने दूध पी लिए, दोबारा फिर बकरी दूध पिला रही है। क्यों जी, ये देखिए, ये छोटा बच्चा है, इसने भी दूध पी लिया माशाल्लाह। देखने इसका पेट भरा हुआ है। तो इसकी भी आज टांग देखूंगा मैं, क्योंकि जब मैं अंदर आया तो ये वाली टांग उठा के खड़ी थी। चेक करता हूँ क्या सीन है। ये बाहर आएंगे तो ये हमारा सब्ज़ी के कचरे, ये वाला ये भी डाल देता हूँ। आ जाओ, ये देखें, ये सारा सब्ज़ी के कचरे, घर का कचरा है। ये शापर इतनी फेंक देंगे। ये देख लें, ये सब इसको खा रहे हैं लेकिन हम इसको नहीं खाने देंगे। चल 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 चल। ये देखो माशाल्लाह, चलो ये देखो माशाल्लाह, ये बड़े शौक से खाते हैं। ये चेक करें, सर यूट्यूब चैनल काफ़ी मेरा डेड हो गया, उसमें व्यूज़ वगैरह नहीं आ रहे, पता नहीं क्या इशू है। तो अभी चेक करते हैं कि ये इशू सॉल्व कैसे होगा। तो अगर नहीं हुआ तो फिर नए यूट्यूब चैनल की तरफ जाना पड़ेगा। अच्छा, ये माशाल्लाह देख लें आप, तकरीबन इसके आज 21 दिन हो गए, तो अब ये हल्का हल्का मुंह मारना शुरू कर दिया इसने। वैसे मट्टी वगैरह तो खाता रहता है लेकिन पत्ते ठीक से नहीं खा सकते। ये देखिए, गर्मियाँ भी आ गई हैं। ठीक है, गर्मियों में मैं इनको इस तरफ आज़ाद छोड़ूंगा, रात को इधर आज़ाद छोड़ूंगा, उसको हम बंद कर देंगे ताकि बकरियों को गर्मी ना लगे। गर्मी की वजह से गैस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि ये कचरा वगैरह करते हैं ना, इनका जो कचरा वगैरह होता है उससे गैस पैदा होता है। तो गैस जब बकरियाँ सांस लेती हैं तो उनके फेफड़ों का इशू हो जाता है, जिससे बकरियाँ मर जाती हैं। तो ये माशाल्लाह देख लें बिल्कुल एक्टिव है। ठीक है, इनकी मेडिसन का ख्याल वगैरह मैं रखता हूँ क्योंकि इनको वैसे नहीं छोड़ता, मेडिसन का ख्याल लाजमी। ऐसा नहीं है कि बकरी ला के रख दिए और चारा डाल दिए बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इनके जो कीड़ों की दवाई, ये डिवार्मिंग वो वगैरह मैं डिवार्मिंग भी करता हूँ। नज़ला ज़ुकाम बुखार के लिए भी मैंने मेडिसन रखी हुई है, तो उस पर इंशाल्लाह अलग वीडियो बनाऊँगा। ठीक है, तो अभी चेक ये करना है कि छत पर भी गोट फार्मिंग कामयाब है या नहीं है। छत पे भी गोट फार्मिंग करके चेक कर लेते हैं। वैसे तो मैंने आपको पता है इससे पहले भी गोट फार्मिंग की है, पोल्ट्री फार्मिंग की है, तो यहाँ पे इंशाल्लाह गोट फार्मिंग साथ साथ पोल्ट्री फार्मिंग करूँगा, साथ में खरगोश के बच्चे वगैरह भी लाऊँगा, तो जिससे चेक करेंगे कि हमें प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दुआ में आपने याद रखना है, मेरे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।